दोस्तों ये लड़का रोड के बीच में प्रतिदिन कमाल कमाल की पेंटिंग इतने रियलिस्टिक तरीके से बनाकर तैयार कर देता है जिसे देखकर उसके सारे दोस्त हैरान रह जाते हैं। लेकिन दोस्तों ये छोटी बच्ची उस लड़के को हैरान करने वाली है। वो लड़का अपने घर के अंदर आराम कर रहा होता है। इसी बात का फायदा उठाकर ये बच्चे उसके घर के बाहर अपनी स्किल का प्रयोग करते हुए जले हुए लकड़ी के टुकड़े कोयले को लेकर उस लड़के को डराने के लिए उसके घर के बाहर कुछ ही देर में रियलिस्टिक सीढ़ियों को बनाकर तैयार कर देती है। इसे देखकर तो ऐसा लग रहा है सचमुच में ये बिल्कुल रियलिस्टिक है। इसके बाद ये लड़की पास वाले घर में जाकर छुप जाती है, उस लड़की के आने का वेट करती है। उसके बाद दोस्तों जो इस लड़की के साथ हुआ उसे देखने से पहले आप लोग तो नाचने वाली लड़कियों भर भर के लाइक करते हो। देखते हैं अपनी प्यारी माँ के लिए कौन कौन चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करता है। अचानक लड़का अपने घर से बाहर आता है, उसके हाथ से फोन छूटकर टूट जाता है।